Hey everyone, this is Yash here and welcome back to another exciting car repair video. So as you all can see, आज हमारे पास है ये BMW 5 सीरीज़ कार जिसमें सस्पेंशन रिलेटेड वर्क है। तो ये गाड़ी आई थी हमारे पास जनरल सर्विस के लिए। तो सर्विस करते टाइम हमें पता चला कि इसके जो सस्पेंशन है वो काफ़ी वीक हो चुके हैं एंड कस्टमर का कंप्लेंट भी था कि जब गाड़ी ऑल ऑफ सडन ब्रेक करते हैं या फिर ख़राब रास्ते पे चलते हैं तो फिर उसमें उनको एक मेटेलिक नॉइज़ आती है एंड साथ साथ में जो स्टेबिलिटी इस गाड़ी में हमें चलाने में मिलनी चाहिए वैसे इस कार में हमें मिल नहीं रही थी। तो हमने इसका सस्पेंशन का रिपोर्ट हमारे कस्टमर को शेयर किया एंड साथ साथ में इसके फ़ोटोज़ एंड कोटेशन भी शेयर किए। तो हमें अप्रूवल आ चुका था काम करने का। अभी हम आपको बताते हैं गाड़ी की बिफोर कंडीशन कि गाड़ी में क्या प्रॉब्लम था। सो अभी गाड़ी के चारों व्हील्स हमने डिसमेंटल कर लिए एंड इसके जितने भी नीचे के क्रैश गार्ड कवर्स थे जो सब हमने डिसमेंटल किए, जिससे हमें एक क्लियर व्यू आएगा कि इसके सस्पेंशन के कौन से पार्ट्स गए हैं। तो हमारे सीनियर टेक्नीशियन ने कार को पहले ही इंस्पेक्ट कर लिया है, बट अभी हम आपको वीडियो में डिटेल में बताइए कि इसके कौन से पार्ट्स ख़राब है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या क्या ख़राब है। और इसके सस्पेंशन में जो है इसके ये बैलेंस रोड के बुश, ये प्ले आ चुका है इन बुशों में, ये बुश ख़राब है। और ये हमारा ये लोअर आर्म के बुश ख़राब है। यहाँ पर जैसा आपको ये दिख रहा है ये लोअर आर्म का बुश है और ये भी एक लोअर आर्म है। इसमें दो लोअर आर्म आती है एक साइड में, इसके भी ये बुशिंग कटी हुई है पूरा। तो हमको ये लोअर आर्म का सेट पूरा चेंज करके लेना है। और इसका ये है अपर आर्म, जैसा ये आप देख रहे हैं वो अपर आर्म है, उसका भी कंडीशन ख़राब है तो उसको भी हम रिप्लेस करके लेंगे। ये इसका लिंक रोड है, जैसा आप देख रहे हैं इसमें काफ़ी प्ले है तो हम और आवाज़ भी आ रहा है, तो इसको भी हम रिप्लेस करके लेंगे। ये इसका सॉकर है, जैसा आप देख रहे हैं इसका पूरा किट वगैरह फटा हुआ है। सॉकर इसका लीकेज भी है, इसके सॉकर लीकेज भी हैं, तो इसके लिए हम इसके सॉकर भी रिप्लेस करके लेंगे। जब हम गाड़ी का सस्पेंशन चेक करते हैं तो कभी कभी गाड़ी में स्टीयरिंग का भी काम निकलता है, स्टीयरिंग का रैक वगैरह कटा रहता है तो उसका भी करके लेना रहता है। इसका इस तरीके से हम देख रहे हैं इसका स्टीयरिंग का रैक बिल्कुल बराबर है, वो इसका सिर्फ इसके टाई रॉड एंड और बॉल जॉइंट कटा हुआ है स्टीयरिंग का, जिसको हम रिप्लेस करके लेंगे। स्टीयरिंग का कंडीशन अच्छा है तो हम स्टीयरिंग को कुछ नहीं करेंगे। इसका पीछे का, चलिए मैं अभी आपको इसका पीछे का सस्पेंशन बताता हूँ। हमने इसका पीछे का सस्पेंशन पूरा चेक किया था, वो ठीक था। सिर्फ इसके ये सॉकर पीछे के ख़राब हैं जिसको हम रिप्लेस करके लेंगे। कस्टमर से इसका अप्रूवल आ चुका है, हम इसको रिप्लेस करके ले लेंगे। बाकी का इसका कंडीशन अच्छा है सस्पेंशन का। बाकी इसके जो दूसरे पार्ट हैं, ये लोअर आर्म है, इसका बैलेंस रोड लिंकेज है, ये बैलेंस रोड बुश वगैरह, इसके सारा कंडीशन अच्छा था। तो पीछे के ये सारे पार्ट्स के कंडीशन अच्छे हैं? हाँ, पीछे के सारे पार्ट के कंडीशन अच्छे हैं, सिर्फ इसका पीछे का सॉकर ख़राब है जिसको हम रिप्लेस करके ले लेंगे। तो रेयर का शॉक एब्जॉर्बर अभी हमने निकाल लिया है, तो इसकी भी रिफिल हम चेंज करेंगे एंड इसका किट भी चेंज करेंगे। ये सारे काम का लाइव अपडेट्स हम कस्टमर से शेयर कर रहे हैं। मैंने नए और पुराने पार्ट सभी एक साथ रखे हुए हैं। आपको बताता हूँ पुराने पार्ट में क्यों रिप्लेस कर रहा हूँ। आइए, ये देखिए इसका ये बॉल जॉइंट है आर्म का कट गया है, इसके ये बुश भी कटे हुए हैं। और ये इसका नया आर्म है, ये देखिए इसका बॉल जॉइंट कितना कड़क है और इसके बुशिंग वगैरह भी बिल्कुल ओके है। इसके लिए हम इसको रिप्लेस करके ले रहे हैं। ये अपना लोअर आर्म है मिडिल वाला, इसका भी सेम वही है, ये पुराना लोअर आर्म है। ये देखिए इसका भी बॉल जॉइंट कटा हुआ है, ये बुश भी कटा हुआ है, लाइन है। ये अपने सॉकर है, ये अपना नया सॉकर है। देखिए किस तरीके पैक होकर आता है पूरा। तो ये सब वाले सॉकर होते हैं, अगर इसको खुला रखेंगे तो ख़राब हो जाएगा, इसके लिए इस तरीके पैक होकर आता है। और पुराना सॉकर हमने खोला हुआ वो पड़ा हुआ है, देखिए आप, तो वो सॉकर का किट है उस तरफ। और ये हमारा सॉकर का किट है, ये बफर और ये रहता है, यही सॉकर को कवर करके रखता है। और ये हमारा स्टीयरिंग का टाई रॉड एंड है, ये देखिए ये भी एकदम पूरा कड़क है। और पीछे स्टीयरिंग का मैंने दिखाया था कटा हुआ था, ये लेटा उसमें काफ़ी वो चेंज किया। ये हमारा लिंक रोड है, ये लिंक रोड देखिए नया कितना कड़क है ये भी। और ये पुराना लिंक रोड जो कट गया, ये देखिए। तो इसके लिए हम ये सारे पार्ट्स रिप्लेस करके ले रहे हैं।
सो इस गाड़ी का पूरा काम हो चुका है, अभी लास्ट हमें खाली इसके टायर्स लगाने बाकी है। तो उसको लगाने से पहले हम आपको बताएंगे पार्ट्स इंस्टॉलेशन करने के बाद कि क्या क्या हमने चेंज किया है। जावेद भाई ने इस गाड़ी में पूरा काम किया है, स्टार्ट टू एंड इन्होंने पूरा इसका सस्पेंशन का काम किया है। और भी छोटे मोटे काम थे, जैसे कि इसका एयर फिल्टर रिप्लेस करना था, कैबिन फिल्टर रिप्लेस करना था, ये सारे काम भी हमारे हो चुके हैं इस गाड़ी में। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि इसमें हमने क्या क्या रिप्लेस किया है। तो फर्स्टली ये है बैलेंस रॉड का जो बुश, इसे हमने रिप्लेस किया है। एंड इसका जो स्टीयरिंग रैक था वो बिल्कुल आवाज़ नहीं कर रहा था, हमने आपको वीडियो में पहले भी बताया था, तो उसको हमें खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ी। बट इसका जो टायर और एंड है इसे हमें रिप्लेस करना पड़ा। एंड साथ साथ में इसके जो सस्पेंशन के दूसरे पार्ट है, जैसे कि ये लोअर आर्म एंड ये भी दूसरा लोअर आर्म है, साथ साथ में लिंकेज जिसमें काफ़ी ज़्यादा प्ले था, आपने वीडियो में अर्लियर देखा होगा, तो ये भी हमने रिप्लेस किया है। शॉक एब्जॉर्बर का रिफ़िल, स्प्रिंग्स वही पुराने हैं क्योंकि स्प्रिंग की कंडीशन अच्छी थी, तो सिर्फ रिफ़िल चेंज किया है अलॉन्ग विद द किट। और लास्टली जो बचा है इसका अपर आर्म, सो ये भी हमने रिप्लेस किया है क्योंकि इसके जो बॉल जॉइंट्स थे उसमें भी काफ़ी ज़्यादा प्ले था। तो ये सारे प्ले होने की वजह से इसमें जो है मेटेलिक नॉइज़ भी आ रही थी एंड जो गाड़ी है वो बराबर चल भी नहीं रही थी। तो ये सारे मूविंग पार्ट्स है, वेयर एंड टेयर वाली आइटम्स है। गाड़ी कुछ 70,000 प्लस किलोमीटर चल चुकी थी। तो इट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन योर ड्राइविंग कि आप गाड़ी कैसे चलाते हो, ख़राब रास्ते पे ज़्यादा चलाते हो, या आप टाइमली गाड़ी का अलाइनमेंट वगैरह नहीं कराते हो, या टायर प्रेशर आप मेंटेन नहीं रखते हो, ओवर फील करते हो हवा को और गाड़ी चलाते हो। तो ये सारी चीज़ें आपके कार के सस्पेंशन को काफ़ी अफेक्ट करते हैं। तो ये दोनों साइड के हमने चेंज किए, एक ये साइड के एंड इस साइड के। अभी बात करेंगे रेयर सस्पेंशन की। तो रेयर सस्पेंशन में इसमें सेम मैकेनिज़्म, सेम टाइप ऑफ मैकेनिज़्म देखने मिलता है। ऑर्डिनरी दूसरे कार्स में हमें कॉइल स्प्रिंग एंड शॉक एब्जॉर्बर और कुछ होता है डेड एक्सेल के पुश, राइट। तो ये इतना सिंपल मैकेनिज़्म होता है। बट इन दिस कार या कोई बड़ी एसयूवीज़ होती है तो उसमें भी हमें अपर आर्म, लोअर आर्म वो देखने मिलता है, साथ साथ में लिंकेज, ये सारी चीज़ें भी देखने मिलती है। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ रेयर का सस्पेंशन। तो जब भी हमारे टेक्नीशियन ने इसका रेयर का सस्पेंशन इंस्पेक्ट किया तो उसमें इसके जो भी बुशेस थे, जो अभी आगे के हमने रिप्लेस किए, लोअर आर्म, अपर आर्म, ये जो भी है, तो रेयर के सस्पेंशन की कंडीशन अच्छी थी, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं था। सारे बुशेस की कंडीशन अच्छी थी, कोई भी बॉल जॉइंट्स में प्ले नहीं था। तो इसीलिए हमने इसका सिर्फ शॉक एब्जॉर्बर जो था उसके रिफिल में लीकेज था। अर्लियर आपके वीडियो में आपने देखा होगा, तो उसमें लीकेज था, तो वो हमने रिप्लेस करके लिया है इसका शॉक एब्जॉर्बर का रिफिल। तो दोनों साइड के रिफिल चेंज किया हमने। तो अभी गाड़ी का पूरा सस्पेंशन का काम हो चुका है। अभी लास्ट में हमें कार के टायर्स लगाने हैं, कार को अलाइनमेंट के लिए भेजना है। कार का अलाइनमेंट होने के बाद हम कार का फाइनल ट्रायल लेंगे एंड चेक करेंगे। सो सस्पेंशन का सारा काम कराने के बाद अभी हम कार का फाइनली व्हील अलाइनमेंट कराने वाले हैं। तो ये व्हील अलाइनमेंट कराना हमें काफ़ी ज़रूरी होता है, और एल्स हमारा जो स्टीयरिंग है वो आउट होता है एंड आपकी गाड़ी जो है बराबर नहीं चलेगी। गाड़ी का व्हील अलाइनमेंट करने के बाद अभी हम गाड़ी का लेके फाइनल ट्रायल। सो मैं आया अभी इस कार का ट्रायल लेने के लिए। कार का अलाइनमेंट भी मैंने करवा लिया है। तो सबसे पहले तो मैं चेक करो कि गाड़ी बराबर चल रही है कि नहीं, आई मीन स्ट्रेट चल रही है कि नहीं, क्योंकि अलाइनमेंट में हमें आइडिया आ जाता है कि अगर थोड़ा भी लेफ्ट राइट होगा तो डैट मीन्स कार का अलाइनमेंट में प्रॉब्लम है। बट हाउएवर गाड़ी बिल्कुल स्ट्रेट चल रही है, सो डैट मीन्स अलाइनमेंट तो बराबर हो चुका है। अभी ये रफ पैचेस पे गाड़ी चल रही है, तो इससे हमें पता चलेगा कि इसमें कोई एक्स्ट्रा नॉइज़ है कि नहीं सस्पेंशन का, क्योंकि पूरा सस्पेंशन का काम किया है, तो नॉइज़ वगैरह है कि नहीं वो भी हम पहले चेक करके लेंगे। तो पहले जो है गाड़ी कुछ ज़्यादा ही बाउंस कर रही थी, तो उसी की वजह से जो ड्राइविंग कंफर्ट है वो हमें नहीं मिल पा रहा था। राइड क्वालिटी इसका मतलब बहुत ख़राब हो चुका था, जो कि अभी इस केस में नहीं है, क्योंकि इसका पूरा फ्रंट का सस्पेंशन है, रेयर का शॉक एब्जॉर्बर हमने रिप्लेस किया है। तो नॉइज़ भी हमें कुछ ऐसा मतलब मुझे फील नहीं हो रहा है, वही मतलब एक फ़ील आ रहा है जो BMW कार में हमें चलाने में होना चाहिए। जो स्टेबिलिटी हमें चाहिए या जो राइड क्वालिटी चाहिए वो अभी प्रॉपर इसमें रिटेन हो चुका है। तो मैं हाई स्पीड में भी अभी इसको मैं थोड़ा चला रहा हूँ, जैसे कि मैं थ्रोटल दे के अभी 80-90 की स्पीड में मैं कार को ड्राइव कर रहा हूँ एंड टर्न्स ले रहा हूँ। तो बिल्कुल भी स्टेबल है गाड़ी, मीन्स गाड़ी रास्ते में प्लांटेड लग रही है, तो स्टेबिलिटी वाइज भी बहुत ज़्यादा फ़र्क आ जाता है। तो जब भी आपकी गाड़ी के सस्पेंशन में कोई प्रॉब्लम होगा तो वो आपकी गाड़ी के ड्राइविंग में भी, जो ड्राइविंग जैसे हम बोल सकते हैं कि गाड़ी आपके कंट्रोल में नहीं रहेगी, सिंपल वे में मैं बोलूँ तो, या आपकी गाड़ी का जो ब्रेकिंग परफॉर्मेंस है वो भी इतना बराबर नहीं हो पाएगा। एंड साथ साथ में ये कहीं ना कहीं आपके गाड़ी के टायर्स को भी डैमेज करता है एंड आपको गाड़ी में जो माइलेज अच्छा आना चाहिए वो भी नहीं मिलता है।
तो सस्पेंशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है गाड़ी में, जिसे हमें मेंटेन रखना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो अभी गाड़ी बिल्कुल भी स्मूथ चल रही है, गाड़ी में अभी बिल्कुल मैकेनिकल वाइज कोई प्रॉब्लम नहीं लग रहा है। अभी हम गाड़ी को लेके जाएंगे वर्कशॉप में एंड अभी इसका क्लीनिंग एंड इसका पॉलिशिंग शुरू करेंगे। सो गाइस, ये वीडियो यहीं पे एंड होता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मैं आपको जल्दी मिलूंगा अगले वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। सो फॉर नाउ, हैप्पी मोटरिंग, स्टे सेफ।